अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है जनाब? ठीक हो? खैर खैरियत है। तो हम आज आपको एक नए वीडियो के साथ, नए अंदाज के साथ एक नया वीडियो पेश कर रहे हैं जनाब। तो वीडियो ज़रूर देखें, वीडियो को एंजॉय करें और वीडियो को दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। इसमें जो अमल है, जो काम है, जो महारत है, वो आपको ये लड़की दिखाएगी और ये ज़रूर देखना है वीडियो को। जो महारत ये लड़की करता है वो आपके हर जगह, हर काम में काम आएगा। खुदा न ख्वास्ता अगर आपका गाड़ी ख़राब हो जाए, इसके टायर ख़राब हो जाए, उसका कोई और मसला बन जाए, तो वो आपको ये अमल दिखा रहा है दोस्तों। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। और थैंक्स फॉर वॉच माय फ्रेंड। ओके जनाब। तो दोस्तों, ये वीडियो आज एक जंगल है। जंगल में आपको एक गाड़ी मिलेगा, गाड़ी को ये ठीक करेगा और तैयार करेगा। आइए देखते हैं कैसे तैयार करता है। दोस्तों, तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियो बहुत ग्रेट वीडियो है। तो आइए देखते हैं कि वीडियो में क्या करता है ये लड़की। थैंक्स फॉर वॉच। शुक्रिया, थैंक यू।
Thank